नमस्कार, आप देख रहे हैं द काव्य पाठशाला और मैं हूं आपके साथ प्रिया गुप्ता। मैं उपस्थित हुई यूं ही कुछ चंद लाइनों को लेकर, तो गौर फरमाइएगा ज़रा। बारिश की बूंदों जैसी तरफ है मेरे इश्क की, तू जमी बन जा मैं तुझ में खाक हो जाऊं। तू जमी बन जा मैं तुझ में खाक हो जाऊं, नहीं समा सकती खुद में मुझको अगर तू आग बन जा मैं जलकर राख बन जाऊं। कि तेरी यादों की तरफ है दिल में, बता किस कोने में छिपाऊं इसे। कि तेरी यादों की तरफ है दिल में, बता किस कोने में छिपाऊं इसे। बरसात बाहर भी है अंदर भी है, बरसात बाहर भी है अंदर भी है, भीग कर कहीं बिखर न जाए इश्क हमारा, बता कैसे बचाऊं इसे। कि ज़माना भले ही रुसवा करे हमें, चल साथ मेरे कहीं गुम हो जाते हैं। कि ज़माना भले ही रुसवा करे हमें, चल साथ मेरे कहीं गुम हो जाते हैं। दरिया से बह के नदी में, नदी से बह के समंदर में समाते हैं। ज़माना कहता है कि ये इश्क का सागर अगाध है हमारा, ज़माना कहता है ये इश्क का सागर अगाध है हमारा। ज़माने की ही सही चलो आज हम कहीं खो ही जाते हैं।